एक बेबी की फीटल हार्ट सुनने के लिए आपको कौन से इंस्ट्रूमेंट ज्यादा जरूरत पड़ सकती है, एक फीटल डॉपलर या फिर स्टेथोस्कोप। आज के वीडियो में हम इसी टॉपिक में बात करेंगे कि हम किस तरह से ये दोनों को इस्तेमाल कर सकते हैं एंड कौन ज्यादा आपके लिए बेहतर होगा ये आप खुद डिसाइड करें। एंड मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी एंड अगर हेल्पफुल भी है तो भी बताएं, अगर आपको कोई क्वेरीज भी है तो भी बता सकते हैं। एंड आप जरूर बताएं अगर आप भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको ये चीजें इस्तेमाल करके कैसा महसूस हो रहा है। मैंने और एक वीडियो बनाई है फीटल डॉपलर के ऊपर में कि ये किस तरह से फंक्शन करती है, आप उसे चेक कर सकते हैं। आज का स्पेसिफिक वीडियो है इन दोनों की कंपैरिजन। देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। जय हिंद एंड अ हार्टी एंड वार्म वेलकम टू माय चैनल मेड टॉक्स विद रोशनी। तो सबसे पहले हम देखेंगे बेबी की फीटल हार्ट साउंड सुनने के लिए एक प्रेग्नेंट वुमेन में किस तरह से फीटल हार्ट साउंड सुन सकते हैं एक स्टेथोस्कोप के द्वारा। ये स्टेथोस्कोप काफी पुराना है एंड इट इज फ्रॉम डॉक्टर मोरपेन एंड आपको जो कंपनी की मिले आप वो खरीद सकते हैं। मैं यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ, आई एम जस्ट हियर टू शो यू कि हम एक बेबी की फीटल हार्ट साउंड एक स्टेथोस्कोप से कैसे सुन सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल एक स्टेथोस्कोप से हम 18 to 20 वीक्स के बाद ही फीटल हार्ट साउंड सुन सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि बार बार मुझे फिटोस्कोप निकल रहा है मुंह से। ये जो स्टेथोस्कोप है, ये स्टेथोस्कोप यूजुअली डॉक्टर्स नर्सेज इस्तेमाल करते हैं आपके चेस्ट बीट्स, आपके चेस्ट फंक्शंस को सुनने के लिए, आपकी हार्ट बीट को सुनने के लिए इन एन अडल्ट, लंग्स की फंक्शंस को सुनने के लिए। एंड ये आपने बहुत से डॉक्टर्स और नर्सेस को देखा होगा कि ये फीटल हार्ट साउंड सुनने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो इन द बिगनिंग इसलिए नहीं सुनाई देती है इससे बिकॉज ये बहुत माइन्यूट एंड सॉफ्ट साउंड्स को कैप्चर करने में असफल है। एंड 18 to 20 वीक्स के बाद में जब फीटल हार्ट साउंड बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाती है तो थोड़ा सा इजी होता है इसे सुनने के लिए। एंड ये है हमारा स्टेथोस्कोप। इसकी जो ईयरपीस है उसे ईयर्स में लगाना, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड ईयरपीस। एंड दिस इज द डायफ्राम। जब हम इसे सुनते हैं, अगर हम इस तरफ का इस्तेमाल करें तो आप जब कानों में डालेंगे तो आपको बाहर की आवाज नहीं सुनाई देनी चाहिए। आपको बस जहां आप टच कर रहे हैं बॉडी में, इन फॉर एग्जांपल अगर आप लंग्स को चेक करने के लिए अगर आप चेक कर रहे हैं तो आपको बॉडी में इस तरह से आपको अटैच करनी है सो दैट यू डोंट हियर साउंड्स फ्रॉम द आउटर एनवायरनमेंट। एंड आप जब फीटल हार्ट साउंड सुन रहे हैं आपको कभी कभी ऐसा करके भी नहीं सुनाई मिलेगी। इन दैट केस यू हैव टू रोटेट इट। आप रोटेट जब करें तो आपको एक टक करके आवाज सुनाई देगी। इफ यू लिसन टू इट केयरफुली, सुनाई दी ना? यू विल अंडरस्टैंड इट कि अब ये उल्टे तरफ से फंक्शन करेगी। इन दिस सिमिलर वे आपको इस तरह से रखनी है एब्डोमेन में एंड आपको बेबी की हार्ट बीट सुनाई देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको किस तरफ रखनी है एब्डोमेन में तब जाके सुनाई देगी। फिलहाल तो मेरे पास कोई प्रेग्नेंट वुमेन है नहीं, वरना मैं आपको लाइव डेमो दिखा देती। जब भी प्रेग्नेंट वुमेन की बॉडी को आप टच करें, जब आप एब्डोमेन को फील करें तो आपको एक साइड में हार्ड ऑब्जेक्ट मिलेगी और एक तरफ में सॉफ्ट मिलेगी। हार्ड इसलिए क्योंकि बेबी की बैक रहती है एंड सॉफ्ट इसलिए क्योंकि बेबी की फेस एंड बॉडी इस तरह से क्रम्बल करके रहती है। अगर आप फील करें तो आप अपने बेबी के बैक को, अगर आप अल्ट्रासाउंड में रिपोर्ट देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि हेड किस तरफ है। आप नीचे की तरफ यानी कि इस तरफ जब रख के सुनते हैं एब्डोमेन में तो आपको हार्ट बीट अच्छी तरह सुनाई देगी, या फिर अगर आप सामने की तरफ थोड़ा सा प्रेशर देके सुने तो भी आपको सुनाई देगी। एंड इन दी अर्ली स्टेजेस अगर आप अल्ट्रासाउंड नहीं किए हुए हैं तो भी अगर आप ध्यान से कोई जगह में कंफर्टेबली बैठे जहां आउटर एनवायरनमेंट से कोई आवाज नहीं आ रही है, ऐसे जगह में बैठकर अगर आप सुने तो आप सुन सकते हैं। एंड अगर आपके घर में कोई और है जो सुन सकते हैं आपके लिए, तो आपको कंफर्टेबली फ्लैट लाइंग डाउन पोजीशन में रहना है, जिससे अगला इंसान जो है आपका स्टेथोस्कोप से हार्ट बीट सुन सके। एंड
नेक्स्ट क्या क्वेश्चन आ सकती है? यस, यू डू नॉट नीड एनी काइंड ऑफ जेली और एनी काइंड ऑफ क्रीम टू अप्लाई ऑन इट टू लिसन थ्रू अ स्टेथोस्कोप। एंड स्टेथोस्कोप यूज करने की जो सबसे बड़ी ड्रॉबैक ये है कि अगर आप मेडिकल फील्ड से नहीं हैं तो आपको इसकी साउंड जो है सुनने में थोड़ा सा दिक्कत होगा एंड आप शायद इसे कैलकुलेट नहीं कर पाए एंड आप इसकी जो हार्ट बीट है, बेबी की जो हार्ट बीट रहेगी एंड बेबी की जो सफल है, यूट्राइन सफल, जो बेबी पानी में जो मूव करता है वो पानी की एक अलग साउंड रहती है। सो आप उसको शायद डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाए, तो इसमें आपको थोड़ा सा हिंड्रेंस हो सकता है फिटल हार्ट साउंड सुनने के लिए। इन शॉर्ट बता दिया कि आपको स्टेथोस्कोप से किस तरह आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं एंड आपको किस तरह से ये उतना हेल्प नहीं भी कर सकती है। एंड यस, अगर आप स्टेथोस्कोप यूज करते हुए हैबिचुएट हो जाते हैं तो इट्स नॉर्मल, आप चेक कर सकते हैं। एंड लेट्स बिगिन विद द फीटल डॉपलर। फीटल डॉपलर के लिए आपको एक ज़ाइलोकेन जेली मिलती है या फिर अल्ट्रासाउंड करने के वक्त जो जेली इस्तेमाल होता है वो जेली यूज करना पड़ेगा आपको इसे चेक करने के लिए, बिकॉज जब आप इसे इस्तेमाल करते हैं तो आप डायरेक्टली ये प्रोब को स्किन में टच करें तो वो सुनाई नहीं देगी। सो यू हैव टू यूज अ जेली। एंड इसकी बेनिफिट ये है कि ये स्पेसिफिकली सिर्फ फीटल हार्ट साउंड सुनने के लिए बनाई गई है एंड इसके लिए कोई प्रोफेशनल हाथों की ज़रूरत नहीं है। प्लस इसमें यस आपको चार्ज करनी पड़ती है, स्टेथोस्कोप में नहीं करनी पड़ती है। एंड इसमें एक चार्जर सिस्टम होता है, ये बैटरी सिस्टम है बट आपको बैटरी चेंज करनी नहीं पड़ेगी। ये ऊपर की तरफ आपको चार्जिंग मिलेगी, यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं। एंड आप इसे जेली लगा के इस्तेमाल करेंगे जब सेम जैसा मैंने बोला स्टेथोस्कोप के वक्त जिस तरह से आपको एब्डोमेन में जहाँ सर्च करनी है वही इस्तेमाल करना है। इसमें वॉल्यूम दिया रहता है, सो यू कैन इजीली हियर द साउंड ऑफ द फीटल मूवमेंट, आई मीन फीटल हार्ट एंड फीटल मूवमेंट को भी आपको सुनाई देगी। बट फीटल हार्ट साउंड है जो इजीली आपको सुनाई भी देगी, प्लस आपको जो है ये डिजिटल स्क्रीन में आपको दिखाई देगी। सो आई थिंक इट्स मच ईजियर, आपको पूरी फैमिली भी सुन सकती है। एंड इसमें जो है आउटकम जो है एक इंसान सुन सकता है, दूसरे इंसान के लिए उसे पर्सनली फिर लगा के सुनना पड़ेगा। इसमें क्या है कि कोई भी सुन सकते हैं एक ही बार में। इसकी कॉस्ट अगर आप अच्छे कंपनी के लिए तो 600 से कम 1500, 2000, 2500 अप टू आ सकती है। एंड इसकी प्राइस भी 2600, 3000, मैक्स 4000 आपको कंपनी के ऊपर में दिया जा सकता है। एंड दिस इज फ्रॉम एक्यूश्योर। इसके बारे में पूरी डिटेल्स जानने के लिए आप मेरी वीडियो जो है फीटल डॉपलर के ऊपर में वो देख सकते हैं आप। सो आई होप कि मेरी ये छोटी सी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। एंड अगर लगी हो हेल्पफुल तो डू गिव इट अ लाइक एंड डू सब्सक्राइब टू माई चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं की है तो। एंड आई होप you all are staying well, stay happy and stay blessed.